ଚାଲିଗଲେ ଜନତାଙ୍କ ମନ୍ତ୍ରୀ। ପଞ୍ଚମହାଭୂତରେ ବିଲୀନ ହୋଇଗଲେ ପୂର୍ବତନ ବୈଦେଶିକ ମନ୍ତ୍ରୀ ସୁଷମା ସ୍ୱରାଜ। ଆଇରନ୍ ଲେଡିଙ୍କୁ ଏବେ ଝୁରୁଛି ସାରା ଦୁନିଆ। ନିଜର ଓଜସ୍ୱିନୀ ଭାଷଣ ଜରିଆରେ ଜାତିସଂଘ, ଲୋକସଭା ଏବଂ ରାଜ୍ୟସଭାରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ହତଚକିତ କରିଥିଲେ ସେ। ଆଉ ଏପଟେ ଦକ୍ଷିଣ ଓଡ଼ିଶାରେ ବର୍ଷା ବିପ୍ପାତ, ବନ୍ୟା ଟ୍ରେନ୍ ଲାଇନ୍ ଧୋଇଯିବାରୁ ରେଳ ସେବା ହୋଇଛି ବାଧାପ୍ରାପ୍ତ। କାଶ୍ମୀରରେ ଛୋଟମୋଟ ବିକ୍ଷୋଭକୁ ଛାଡ଼ିଦେଲେ ସବୁକିଛି ରହିଛି ଶାନ୍ତ। ବିସ୍ତୃତ ଖବରକୁ ଯିବା ପୂର୍ବରୁ ଦେଖିନେବା ଟପ୍ ଫାଇଭରେ ହେଡ୍‌ଲାଇନ୍ସ। ଓଜସ୍ୱିନୀ ସୁଷମା ଜନସଭାରୁ ନେଇ ଜାତିସଂଘ, ସାରା ବିଶ୍ୱ ଦେଖିଛି ଫାୟାର ବ୍ରାଣ୍ଡ ନେତ୍ରୀଙ୍କ ବାକ୍ପଟୁତା। ଶବ୍ଦର ଜାଦୁକରୀରେ ଅଭିଭୂତ ହୋଇଛନ୍ତି ସମସ୍ତେ। ବିରୋଧୀ ବି ମାନିଛନ୍ତି ବିଚକ୍ଷଣ ପ୍ରତିଭା। ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା, ଦକ୍ଷିଣ ଓଡ଼ିଶାରେ ବନ୍ୟା ସ୍ଥିତି। ମାଲକାନଗିରି, ରାୟଗଡ଼ା, କୋରାପୁଟ ଓ କନ୍ଧମାଳର ବହୁ ଅଞ୍ଚଳ ବାହ୍ୟ ଜଗତରୁ ବିଚ୍ଛିନ୍ନ। କୋଟେରୁ ପାଙ୍ଗାମା ପୋଲ ଉପରେ ପାଣି, ଧୋଇଗଲା ରାସ୍ତା। ପ୍ରବଳ ବର୍ଷାରେ ଧୋଇଗଲା ରେଳ ଧାରଣା। ଅମ୍ବାଦୋଳା ଷ୍ଟେସନ ନିକଟରେ ଦୁର୍ଘଟଣାଗ୍ରସ୍ତ ହେଲା ମାଲବାହୀ ଟ୍ରେନ୍, ସାତ ବଗି ଟ୍ରାକ୍ରୁ ଅଲଗା। ରେଳ ବିଭାଗ ଅଧିକାରୀଙ୍କ ସ୍ଥିତି ଅନୁଧ୍ୟାନ। ରାୟଗଡ଼ା, ସମ୍ବଲପୁର, କୋରାପୁଟ ଭିତରେ ଟ୍ରେନ୍ ଚଳାଚଳ ବାତିଲ। ଧାରା 370 ଉଚ୍ଛେଦ ପରେ ଶାନ୍ତ କାଶ୍ମୀର। 144 ଧାରା ବଳବତ୍ତର, ମୋବାଇଲ, ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ଓ କେବୁଲ ସେବା ବନ୍ଦ। ଜାତୀୟ ସୁରକ୍ଷାଦାତା ଡୋଭାଲ କହିଲେ ସ୍ଥିତି ନିୟନ୍ତ୍ରଣାଧୀନ, ସେନା ପ୍ରସ୍ତୁତ। ପଞ୍ଚମହାଭୂତରେ ବିଲୀନ ହୋଇଗଲେ ଆଇରନ୍ ଲେଡି ସୁଷମା ସ୍ୱରାଜ। ନୂଆଦିଲ୍ଲୀର ଲୋଧି ରୋଡ୍ସ୍ଥିତ ଶ୍ମଶାନରେ ସୁଷମା ସ୍ୱରାଜଙ୍କ ଶେଷକୃତ୍ୟ କରାଯାଇଛି। କୋଟି କୋଟି ବିଶ୍ୱବାସୀଙ୍କ ଆଖିରେ ଲୁହ ଦେଇ ବିଦାୟ ନେଇଛନ୍ତି ସୁଷମା ସ୍ୱରାଜ। ଶେଷକୃତ୍ୟରେ ସାମିଲ ହୋଇଥିଲେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି, କେନ୍ଦ୍ର ଗୃହମନ୍ତ୍ରୀ ଅମିତ ଶାହା, ରାଜନାଥ ସିଂଙ୍କ ସମେତ ବହୁ ବରିଷ୍ଠ କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ, ବିଜେପି ନେତା। ସେହିପରି ବିଭିନ୍ନ ଦଳର ପ୍ରମୁଖ ନେତା ବି ଶେଷକୃତ୍ୟରେ ସାମିଲ ହୋଇଛନ୍ତି। ପୂର୍ବରୁ ଦିଲ୍ଲୀସ୍ଥିତ ବିଜେପି କାର୍ଯ୍ୟାଳୟରୁ ସୁଷମାଙ୍କ ପାର୍ଥିବ ଶରୀରକୁ ଲୋଧି ରୋଡ୍ସ୍ଥିତ ଶ୍ମଶାନକୁ ନିଆଯାଇଥିଲା। ଏହି ସମୟରେ କାନ୍ଧ ଦେଇଥିଲେ ପ୍ରତିରକ୍ଷା ମନ୍ତ୍ରୀ ରାଜନାଥ ସିଂ, ବିଜେପି କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ସଭାପତି ଜେପି ନଡ୍ଡା, କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ରବିଶଙ୍କର ପ୍ରସାଦ, ପୀୟୁଷ ଗୋଏଲଙ୍କ ସମେତ ଅନ୍ୟ ସହକର୍ମୀ। ଗତକାଲି ବିଳମ୍ବିତ ରାତିରେ ପୂର୍ବତନ ବୈଦେଶିକ ମନ୍ତ୍ରୀ ସୁଷମା ସ୍ୱରାଜଙ୍କ ପରଲୋକ ହୋଇଥିଲା। ତାଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁରେ କେବଳ ଭାରତବାସୀ ନୁହନ୍ତି, ବିଶ୍ୱବାସୀ ବି ଶୋକାଭିଭୂତ। ପଞ୍ଚଭୂତରେ ବିଲୀନ ହୋଇଯାଇଛନ୍ତି ସୁଷମା ସ୍ୱରାଜ, କିନ୍ତୁ ବିଲୀନ ହୋଇନି ତାଙ୍କର ସେ ଚିନ୍ତାଧାରା, ତାଙ୍କର ସେ ବ୍ୟକ୍ତିତ୍ୱ, ତାଙ୍କର ସ୍ମୃତି, ତାଙ୍କର ଅଭୁଲା ସ୍ମୃତି ସବୁଦିନ ପାଇଁ ଚିରସ୍ମରଣୀୟ ହୋଇ ରହିବ ପୁରା ଭାରତବାସୀଙ୍କ ପାଖରେ। ତାଙ୍କର ଓଜସ୍ୱିନୀ ଭାଷଣ ମନେ ପକାଇ ରଖିବ ସବୁବେଳେ ତାଙ୍କୁ, ଏବଂ ସେ ସମସ୍ତଙ୍କ ମନରେ ସେମିତି ରହିବେ ଯେମିତି ଆଜି ଅଛନ୍ତି, ଯେମିତି ଗତକାଲି ଥିଲେ। ତାଙ୍କ ଶରୀର ବିଲୀନ ହୋଇଛି ସତ, କିନ୍ତୁ ବିଲୀନ ହୋଇନି ତାଙ୍କର ସେ କାର୍ଯ୍ୟକାଳର ପ୍ରତିଭା, ତାଙ୍କର ସେ ଲୋକଙ୍କ ପ୍ରତି ସହାୟତାର ମନୋଭାବ। ସାରା ଦେଶ ଆଜି ଗର୍ବିତ ଏହି ନେତ୍ରୀଙ୍କ ପାଇଁ। ଏହି ମହିଳା ଟାଣୁଆ ନେତ୍ରୀ କେବଳ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟି ନୁହେଁ, ସାରା ବିଶ୍ୱରେ ବିରୋଧୀ ଦଳ ନେତା ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖରେ ସବୁଦିନ ପାଇଁ ଚିରସ୍ମରଣୀୟ ହୋଇ ରହିବେ, ଏବଂ ତାଙ୍କର ସେ ପ୍ରତିଭା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସବୁଦିନ ପାଇଁ ମନେ ପକାଇ ରଖିବ ଅଭୁଲା ସୁଷମାଙ୍କୁ। ଅଭୁଲା ସୁଷମାଙ୍କ ସେ ଓଜସ୍ୱିନୀ ଭାଷଣକୁ, ତାଙ୍କର ସେ ପ୍ରତିଭାକୁ, ତାଙ୍କର ସେ ହସ ହସ ମୁହଁକୁ ସମସ୍ତେ ମନେ ରଖିବେ ସବୁଦିନ ପାଇଁ। ଜନତାଙ୍କ ମନ୍ତ୍ରୀ ସିନା ଚାଲିଯାଇଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ସେହି ମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟକାଳର ସେ ଯେଉଁ ଅଲିଭା ସ୍ମୃତି, ତାହା ସବୁଦିନ ପାଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କ ମନରେ ରହିବ।
ଓଡ଼ିଶାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ସାରା ଦେଶ ଏବଂ ବିଦେଶରେ ଖୁବ୍ ପରିଚିତ ଥିଲେ ପୂର୍ବତନ ବୈଦେଶିକ ମନ୍ତ୍ରୀ ସୁଷମା ସ୍ୱରାଜ। ରାଜକୀୟ ସମ୍ମାନ ସହିତ ତାଙ୍କୁ ଶେଷ ସମ୍ମାନ ଜଣାଯାଇଛି। ବିଜେପି କାର୍ଯ୍ୟ ମୁଖ୍ୟାଳୟରେ ତାଙ୍କୁ ବିଜେପି ପତାକାରେ ଆଚ୍ଛାଦିତ କରାଯାଇଥିଲା ଏବଂ ଅନ୍ତିମ ସଂସ୍କାର ସମୟରେ ତାଙ୍କୁ ରାଜକୀୟ ସମ୍ମାନରେ ତ୍ରିରଙ୍ଗା ପତାକା ବି ଆଚ୍ଛାଦିତ କରାଯାଇଥିଲା। ବିରୋଧୀ ସହିତ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର ନେତା ମନ୍ତ୍ରୀ ଗୃହମନ୍ତ୍ରୀ ସମସ୍ତେ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ତାଙ୍କୁ ଶେଷ ଅଶ୍ରୁଳ ବିଦାୟ ଦେଇଛନ୍ତି। ତାଙ୍କ ଶରୀର ସିନା ବିଲୀନ ହୋଇଯାଇଛି, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କର ସେହି ଛାପ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖରେ ସବୁଦିନ ପାଇଁ ଚିରସ୍ମରଣୀୟ ହୋଇ ରହିବ। ସୁଷମାଙ୍କ ଅନ୍ତିମ ଯାତ୍ରାରେ ଆମ ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ଓଡ଼ିଆ ତାଙ୍କ ସହିତ ଥିଲା ଏବଂ ଅଶ୍ରୁଳ ବିଦାୟ ଦିଆଯାଇଛି ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ଓଡ଼ିଆ ଟିମ୍ ତରଫରୁ ମଧ୍ୟ। କାରଣ କେବଳ ଗୋଟିଏ ଦଳର ସେ ନେତ୍ରୀ ନଥିଲେ, ସେ ଥିଲେ ସମଗ୍ର ଭାରତବାସୀଙ୍କ ପାଇଁ, ଭାରତର ସବୁ ଜନତାଙ୍କ ପାଇଁ ସେ ଥିଲେ ନେତ୍ରୀ ଏବଂ ଜଣେ ମହିଳା ଭାବରେ ମଧ୍ୟ ସବୁ ମହିଳାଙ୍କ ପାଇଁ ଉଦାହରଣ ସାଜି ରହିବେ ସବୁଦିନ ପାଇଁ। ହରିୟାଣାର ଅମ୍ବାଲାରେ ଜନ୍ମିତ ସୁଷମା, କିନ୍ତୁ ଅମ୍ବାଲାରୁ ବାହାରି ସେ ପୁରା ବିଶ୍ୱରେ ପରିଚିତ ଲାଭ କରିଥିଲେ ତାଙ୍କ ବ୍ୟକ୍ତିତ୍ୱ ପାଇଁ, ତାଙ୍କର ସାହସିକତା ପାଇଁ, ତାଙ୍କର ପ୍ରତିଭା ପାଇଁ। ଓକିଲ ଭାବରେ ନିଜର କାର୍ଯ୍ୟକାଳ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ବଡ଼ ରାଜନେତା ଭାବେ ପ୍ରଖ୍ୟାତି ଅର୍ଜନ କଲେ ଏବଂ ବିଦାୟ ନେବା ପୂର୍ବରୁ ମଧ୍ୟ ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖରୁ ସେ ତାଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟ ଭୁଲି ନଥିଲେ। ଯଦି ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆ କଥା କହିବା, ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆରେ ତାଙ୍କର ଅନେକ ଫଲୋଅର୍ସ ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆରେ ଟ୍ୱିଟରରେ ସେ ଯେତିକି ଆକ୍ଟିଭ ଥିଲେ, ଶେଷ ସମୟରେ ମୃତ୍ୟୁର ଶେଷ ସମୟ ପୂର୍ବରୁ ବି ସେ ଟ୍ୱିଟରରେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଇବାକୁ ଭୁଲି ନଥିଲେ। ମୃତ୍ୟୁର 3 ଘଣ୍ଟା ପୂର୍ବରୁ ସେ ବାର୍ତ୍ତା ଦେଇଥିଲେ, ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ଶୁଭେଚ୍ଛା ଜଣାଇଥିଲେ ଜାମ୍ମୁ କାଶ୍ମୀରର 370 ଉଚ୍ଛେଦ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ଏବଂ ସେ ଏହି ଦିନକୁ ଅପେକ୍ଷା କରିଥିଲେ ବୋଲି ତାଙ୍କ ଶେଷ ଟ୍ୱିଟରରେ ସେ ଉଲ୍ଲେଖ କରିଛନ୍ତି। ଓଜସ୍ୱିନୀ ଭାଷଣରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଚକିତ କରିଥିଲେ ସୁଷମା। ଜାତିସଂଘ ହେଉ ଅଥବା ରାଜ୍ୟସଭା କିମ୍ବା ଲୋକସଭା, ସବୁଠି ତାଙ୍କ ଭାଷଣକୁ ମିଳିଥିଲା ପ୍ରଶଂସା। ନିଜର ଓଜସ୍ୱିନୀ ଭାଷଣ ଜରିଆରେ ସମସ୍ତଙ୍କ ଦୃଷ୍ଟିର କେନ୍ଦ୍ରବିନ୍ଦୁ ପାଲଟିଥିଲେ ସୁଷମା। କ୍ରାଇସିସ୍ ମ୍ୟାନେଜର ଭାବେ ଦେଶର ଅନେକ ସଙ୍କଟକୁ ଟାଳିବାରେ ପ୍ରମୁଖ ଭୂମିକା ଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ ସୁଷମା। ଭାରତର ବୈଦେଶିକ ନୀତିକୁ ଶକ୍ତିଶାଳୀ କରିବାରେ ବି ସେ ନେଇଥିଲେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଭୂମିକା। ଜାତିସଂଘରେ ଭାରତର ପ୍ରତିନିଧିତ୍ୱ କରି ସଫଳତାର ସହ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରସଙ୍ଗ ଉପସ୍ଥାପନ କରି ବିଶ୍ୱବାସୀଙ୍କ ଦୃଷ୍ଟି ଆକର୍ଷଣ କରିଥିଲେ। ଲୋକସଭା ଏବଂ ରାଜ୍ୟସଭାରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରସଙ୍ଗ ଉଠାଇ କେତେବେଳେ ସରକାରଙ୍କୁ ତ ଆଉ କେତେବେଳେ ବିରୋଧୀଙ୍କୁ ଖାଇଲା କରିଥିଲେ ସୁଷମା ସ୍ୱରାଜ। ଧାରା 370 ନେଇ ସୁଷମା ସ୍ୱରାଜ କରିଥିଲେ ତାଙ୍କର ଶେଷ ଟ୍ୱିଟ୍। ଏହାକୁ ନେଇ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ସେ ଶୁଭେଚ୍ଛା ଜଣାଇଥିଲେ। 1996 ଜୁନ୍ 11 ତାରିଖରେ ସୁଷମା ସ୍ୱରାଜ ଲୋକସଭାରେ ଧାରା 370କୁ ନେଇ ଦେଇଥିଲେ ଓଜସ୍ୱିନୀ ଭାଷଣ। ଅଟଳଜୀଙ୍କ ସରକାର ବିରୋଧରେ ଆସିଥିବା ଅନାସ୍ଥା ପ୍ରସ୍ତାବ ଉପରେ ଆଲୋଚନା ସମୟରେ ସୁଷମାଙ୍କର ଏହି ଅଗ୍ନିବର୍ଷୀ ଭାଷଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପ୍ରଭାବିତ କରିଥିଲା। ପାକିସ୍ତାନର କାର୍ଯ୍ୟକଳାପକୁ ନେଇ ସ୍ୱର୍ଗତ ସୁଷମା ସ୍ୱରାଜଙ୍କ ଆଭିମୁଖ୍ୟ ବେଶ୍ କଡ଼ା ଥିଲା। ଆସନ୍ତୁ ଶୁଣିବା ରାଜ୍ୟସଭାରେ ଏ ନେଇ ସୁଷମା ସ୍ୱରାଜଙ୍କ ଭାଷଣ।
20वीं शताब्दी की समाप्ति के बाद ये उम्मीद की जा रही थी कि 21वीं सदी में शांति और समृद्धि का युग प्रारंभ होगा, किंतु 9/11 की न्यूयॉर्क की घटना और 26/11 की मुंबई की घटना ने इन उम्मीदों पर पानी फेर दिया। आज आतंकवाद का राक्षस कहीं धीमी गति से तो कहीं तेज गति से विश्व के हर देश तक जा पहुंचा है। 26/11 का मास्टरमाइंड हाफिज सईद आज भी खुला घूम रहा है, रैलियां करता है, चुनाव लड़वाता है, सरेआम भारत को धमकियां देता है। लेकिन एक बात संतोष की है कि दुनिया के देशों ने अब पाकिस्तान का सही चेहरा पहचान लिया है, और इसीलिए FATF ने टेरर फंडिंग के लिए, आतंकवादियों को आर्थिक सहायता देने के लिए पाकिस्तान को निगरानी सूची में रख दिया है। जब तक हम आतंकवादियों को किसी अंतर्राष्ट्रीय कानून की गिरफ्त में नहीं लाएंगे, तब तक ये सिलसिला चलता रहेगा। आतंकवाद विरोध रे कड़ा प्रहार करुथिले सुषमा स्वराज। मिलित जातिसंघ साधारण परिषदर 73वां अधिवेशन रे सुषमा पाकिस्तान को कटाक्ष करि कहिथिले, जहांको घर काचरे तयारी UNGO रो 73वां अधिवेशन रे आतंकवाद कुने सुषमा स्वराज को भाषण थिला दांभिकपूर्ण। आतंकवाद उपरे कड़ा प्रहार करिथिले सुषमा। हम तो गरीबी से लड़ रहे हैं, लेकिन हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान हमसे लड़ रहा है। परसों इसी मंच से बोलते हुए पाकिस्तान के वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने भारत पर तरह तरह के इल्जाम लगाए। हमें स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म फैलाने का गुनहगार भी बताया। सैकड़ों बेगुनाहों को मौत के घाट उतरवाता है, वो यहां खड़ा होकर हमें इंसानियत का सबक सिखा रहा था, हमें मानवाधिकार का पाठ पढ़ा रहा था। 9 दिसंबर 2015 को हार्ट ऑफ एशिया के सम्मेलन के लिए जब मैं इस्लामाबाद गई थी, तो उनके नेता और उस समय के वजीर आजम नवाज शरीफ की सरपरस्ती में नए सिरे से डायलॉग शुरू करने का फैसला हुआ था, और उसे नया नाम भी दिया गया था। नाम था कॉम्प्रिहेंसिव बायलेटरल डायलॉग। बायलेटरल शब्द सोच समझ कर डाला गया था, ताकि कोई संदेह, कोई शक शुबा, कोई डाउट रह ना जाए, और यह निश्चित हो जाए कि बातचीत केवल दोनों देशों के बीच में होनी है, किसी तीसरे की मदद लेकर नहीं। लेकिन वो सिलसिला आगे क्यों नहीं बढ़ा, इसके लिए भी अब्बासी साहब जवाबदेह आप हैं, मैं नहीं। फायर ब्रांड सुषमा स्वराज थिले दांभिक आउ निर्भीक। निज ओजस्विनी भाषण नहीं बेस प्रसिद्ध थिले से। आसंतु सुनिबा लोकसभा रे तांकर ओजस्विनी भाषण रो किछि अंश। अध्यक्ष जी, ये इतिहास में पहली बार नहीं हुआ जबकि राज्य का सही अधिकारी अपने राज्याधिकार से वंचित कर दिया गया। त्रेता में यही घटना राम के साथ घटी थी, द्वापर में यही घटना धर्मराज युधिष्ठिर के साथ घटी थी, जब धूर्त शकुनी की दुष्ट चालों ने राज्य के अधिकारी को राज्य से बाहर कर दिया था। अध्यक्ष जी, यदि एक मंथरा और एक शकुनी राम और युधिष्ठिर जैसे महापुरुषों को सत्ता से बाहर कर सकते हैं, तो हमारे खिलाफ तो कितनी मंथराएं और कितने शकुनी करते हैं। पूरे विश्वास से कहना चाहती हूं कि जिस दिन 28 तारीख की दोपहर को मेरे आदरणीय नेता अटल बिहारी वाजपेयी ने इस सदन में प्रधानमंत्री पद से अपने त्याग पत्र की घोषणा की थी, हिंदुस्तान ने उस दिन राम राज्य की भूमिका तैयार हो गई, हिंदुस्तान ने उस दिन स्वराज्य की नींव पड़ गई थी। दूरदर्शन के सामने जीवंत प्रसारण देखने वाला हिंदुस्तान का वो मतदाता उनके त्याग पत्र की घोषणा के साथ करह उठे थे, ये अन्याय हुआ है, अन्याय हुआ। सतुरी मसीहारे आईन पाठ्यक्रम नाम लेखाई थे सुषमा, सेतेबेले तांको प्रोफेसर थिबा डीएन जोहर न्यूज 18 सह निज अनुभूति बांटी। आसंतु सुनिबा कौन कहते। पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज की मौत हुई है, उनको याद किया जा रहा है। सुषमा स्वराज पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ में पढ़ते थे, लॉ की पढ़ाई करते थे, जो उनको लॉ पढ़ाते थे डीएन जौहर वो हमारे साथ हैं। प्रोफेसर डीएन जौहर आगरा यूनिवर्सिटी के वीसी भी रहे हैं,
और लगातार सुषमा स्वराज से उनका संपर्क रहा है, हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। सर, सुषमा जी किस तरह के स्टूडेंट थे जब वो, और कौन से ईयर में वो यहाँ पर पढ़ते थे? वो 1970 में शी ज्वाइंड एज फर्स्ट ईयर लॉ स्टूडेंट और 70-73 बैच है उनका। इतफाक से मतलब वो वही मेरा स्टार्टिंग ईयर है यूनिवर्सिटी सर्विस में। 1970 में मैंने यहाँ पे एज लेक्चरर ज्वाइन किया था। तो आई स्टार्टेड माई कैरियर, इनफैक्ट आई स्टार्टेड विद दीज पीपल ओनली बिकॉज दे आर माई फर्स्ट बैच स्टूडेंट्स, सो आई स्टार्टेड विद दैम एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम। 70-73 वो यहीं पे थी। किस तरह के स्टूडेंट थी सर, क्या इंटरेस्ट राजनीति में, तब इंटरेस्ट था उनका स्टूडेंट पॉलिटिक्स में, था इंटरेस्ट उनका? नहीं, देखिए ऐसा है कि वो अपने आप में एक बहुत, जैसे गिफ्टेड लोग होते हैं ना, गॉड गिफ्टेड, कुछ टैलेंट इतना था उनमें। दैट वाज इन टर्म्स ऑफ, जैसे शी वाज ए वेरी स्ट्रांग डिबेटर डेक्लेमेशन कंटेस्ट में। ये पंजाब यूनिवर्सिटी में हमारे यहाँ पे बहुत प्रेस्टिजियस जो एक दो कंटेस्ट होते थे डेक्लेमेशन और डिबेट के, एसी बाली मेमोरियल और ग्रोवर मेमोरियल, दोनों में उनके गोल्ड मेडल जीते हुए हैं उसमें जाकर के। इसके अलावा जब हम कल्चरल एक्टिविटीज़ डिपार्टमेंट में जैसी जैसी भी हम लोग करवाते थे, इंचार्ज मैं था उसमें, तो उसमें ये फर्स्ट वन एक्ट प्ले में, ऑर्गेनाइजेशंस में, सारे काम में शी यूज्ड टू बी एट द फोरफ्रंट। तो बेसिकली इट वाज ए काइंड ऑफ ग्रेट ऑलराउंडर शी वाज। शी वाज वेरी गुड इन स्टडीज ऑल्सो। एक होता है कि आदमी पढ़ाई में अच्छा होता है, दूसरा कुछ नहीं, मतलब एक पढ़ाई में कम होता है, दूसरी एक्टिविटीज़ में ज़्यादा होता है, बट नो, शी वॉज एन ऑलराउंडर। इवन इफ यू लुक एट हर स्कोर इन LLB, इट्स ऑन ए वेरी एक्सट्रीमली हाई साइड, इट्स वेरी ब्राइट, वेरी गुड स्कोर्स। तो राजनीति में कब आए वो, राजनीति में उनका आना कैसे हुआ? राजनीति में ऐसे है कि वो एक्टिव तो थी वैसे भी, लेकिन वो जो एक डिबेटिंग का आर्ट उनके पास था, बहुत स्ट्रांग स्ट्रेंथ थी उनकी, शी वॉज ए वंडरफुल ओरेटर एज ए मैटर ऑफ फैक्ट। तो ये प्रैक्टिस इन्होंने शुरू की, स्वराज जो इनके हस्बैंड हैं, स्वराज कौशल उनका नाम है, वो इवनिंग में लॉ करते थे, ये मॉर्निंग में करती थी। तो इनकी जब शादी हो गई आपस में, वॉज ए लव मैरिज विच दे डिड, तो देन दे स्टार्टेड प्रैक्टिस इन चंडीगढ़। तो ये वो पीरियड। फाइवरे देखिबा अन्य एक बड़ खबर, दक्षिणरे प्रबल वर्षा हेउछि। गत कालीठारु वर्षा जारी रहिथिबारु मालकानगिरी, रायगडा, कलाहांडी, कंधमाल आदि जिल्लारे बन्या परिस्थिति सृष्टि होइछि। सबुठ अधिक क्षतिग्रस्त होइछि मालकानगिरी एवं रायगडा। मालकानगिरीर एमभि 37 कोरकोंडा कांगुरुकोंडा पुल उपरे पानी चालुछि, फळरे मालकानगिरीरु बालीमेला ओ कालीमेलाकु जोगाजोग संपूर्ण विच्छिन्न होइजाइछि। पोटेरु नदी पोल एवं पांगामा नदी पोल उपरे 2 फुट्र बन्या जल प्रवाहित होउछि। सेबडे जयपुर मालकानगिरी जोगाजोग विच्छिन्न होइजाइछि। बन्या स्थितिकु दृष्टिरे रखि प्रशासन पक्षरु जिल्लारे स्कूलगुडिकु बन्द रखाजाइछि। परिस्थितिर मुकाबिला पाई समस्त सरकारी कर्मचारीको छुट्टी बातिल करा जाइछि। सेहिपरि कंधमालरे भी प्रबल वर्षा जोगु तुमुडी बन्ध, मंडल पदर एवं मुनिगुडा बालीगुडा रास्ता धोई होइ जाइछि। कलाहांडीर लांजीगढ़ सबुठु अधिक प्रभावित होइछि। लांजीगढ़ ब्लकर कंसारी, बन्धगुडा, कपागुडा, रेंगापाली अंचल बाह्य जगतरु विच्छिन्न होइ जाइछि। गत कालीठारु लगाण वर्षा फळरे मालकानगिरी रे उपजिछि बन्या परिस्थिति। आमे आसी पहुँचिछु जो एमबि 40 नंबर अछि, जोठारे कि आपण सीधासळक भाबे देखि परथु केउळी भाबे 3-4 फुट पानी प्रवाहित होउछि, जा फळरे कि गाडी बस्त जातायत बन्द रहिछि, किंतु लोक माने चली चली जीवा आसीबा करछन्, किछि छोट छोट पिला साइकल मध्ये जातायत करछन्। ए मूल कथा होछि जेउळी भाबे समस्त जो प्रति जगार जेउळी भाबे ब्रिज गुडीक अछि छोट छोट हाइट, छोटिया उच्चता तांकर कम रहिथियो जुगु एबळी परिस्थिति देखा जाउछि। आमे सीधासळक जिल्लापालक सहित आलोचना करथिलु किछि समय पूर्वे, किंतु से कहते प्रति आप्रुवाल है, आम लिखि पठाइचु ए प्रति आप्रुवाल है, जो भाव किसी सूचना देखते आम आसी एमबी 40 पहुंचू। एडीएम सार अच्छा मालकानगिरी, आम सहित सीधासल कथा क्योंकि भाव से एपली बना स्थित उपजुं कि देखुं आज्ञा कौन कहे, जो भाव बना स्थित उपजुची बहु जगार ये भाव लोक जी मैंने हतसत होती कौन कहे। आम स्वास्थ्य विभाग तरफ आमर जो बनापा जो गाँग गुड़ाक पशि जाऊँगी तार स्वास्थ्य व्यवस्था कौन अच्छी से देखापी आसलु। तो 40-41 नंबर बर्तमान भी एट 4 फुट पा पोल उपरे अच्छे, तो आम जीवार कांगुरुकुड़ा नाड़ जो ओवरफ्लो देखापी से आम जापरलुन आखपाख अंचल जो गुड़े फ्लड एरिया पा जाऊँ से गाँव में स्वास्थ्य व्यवस्था कौन व्यवस्था अच्छी। आम जो आम दीदी मानक जो ओआरएस हालोजेन और बटिका देचु एवं मोबाइल हेल्थ टीम
आरबीएस के टीम को जो डिप्लोयड करा से आम देखिक पुणी आम मलकानगिरी फेरी जब सर जो बन्या स्थिति उपजुच बहुत जगह कट ऑफ हो जाए विभिन्न स्थान जेपल आम कहीपर जो पटेर जो पा बढ़ी गले काली मेला बिछन हो तो एमती है स्वास्थ्य विभाग को किभ भाव आपड़ मनिटरी करमर काली मेला जो अपग्रेडेड सी एस सी जोड़ा से आमर एफआरयू से अच्छी से गर्भवती प्रसूति को रहीबार माँ गृह भी व्यवस्था कराई से पड़ियार गर्भवती भी आसी ऑपरेशन व्यवस्था व्यवस्था कराई जो धोया अंचल जो अंचल गर्भवती मान को आणी से माँ गृह रखाई और स्वास्थ्य व्यवस्था चिकित्सा करा निश्चित भाव जहाँ शुणुते एडीएम सर कहते जो भाव स्वास्थ्य सेवा को से चेकअप कर मॉनिटरिंग कर आज्ञा कौन कह जो रही जाइ 40 नंबर रे आज्ञा ये वर्षा पा ऊपर उठी जा लोक जावा आस असुविधा हो बहुत आज्ञा चाषी मान को जिते जहाँ फसल जहाँ अच्छे सब पानी बुड़ी जा चाषी मैंने भी दुख करुचे आज्ञा ये जावास मेन जातीय पथ पूरा बंद हो जा जाए हो लोक मैंने चली चली जा बैक एपटे रही किए जापनी पटर ब्रिज भी बुड़ी 41 नंबर ब्रिज भी बुड़ जा लोक मान को जीप बहुत असुविधा किए मेडिकल जीप असुविधा होए स्कूल जीप असुविधा हो तो निश्चित भाव जहाँ शुणुते स्कूल और मेडिकल जीवाई जहाँ हाथ सतसंद होती विभिन्न समय जो भाव आम कहीपर जो ब्रिज रच्चता गुड़िक कम रोचे आप सीधा सड़क देखिपे एपटे जाती अच्छा सेपटे जाती अच्छा तो किभ भाव जोाजोग एक प्रकार विच्छिन्न हो जाए भाव आम तले देखी केत समय पूर्वे काकुरकोंडा अच्छी और पटेर अच्छी ताप्रति जल प्रवाहित होता फल विच्छिन्न हो जाए काली मेला मलकानगिरी तेज ये उच्चता कम जो भाव मलकानगिरी जिला विच्छिन्न हो जाए प्रति प्रशासन दृष्टि आड़ुअर अच्छी ब्रिज मलकानगिरी महेन्द्र पाणिग्रे न्यूज 18 ओडिया एपटे रायगढ़ जिले भी लगाड़ वर्षा जो व्यापक क्षय क्षति धोई होगला रेल लाइन जिलार रावली और भालुमास्क अंचल में माटी अतड़ा खसी ट्रेन चलाचल ब्याहत हो अंबादोला स्टेशन निकट में रेल लाइन वर्षा जल में धोई हो फल एक माल बोझे ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त हो ट्रेन सतटी बगी ट्राक्रु अलग रायगढ़ संबलपुर ट्रेन चलाचल बंद रही संबलपुर कोरापुट संबलपुर पासेंजर ट्रेन बातिल संबलपुर जूनागढ़ रोड संबलपुर पासेंजर रायपुर विशाखापाटना रायपुर पासेंजर रायगढ़ संबलपुर रायगढ़ पासेंजर ट्रेन बातिल संबलपुर डिविजन डीआरएम घटनास्थल में पहुंची स्थित को अनुधान करेल विभाग कर्मचारी उद्धार कार्य लगी ट्रेन चलाचल बाधाप्राप्त होता बेले यात्री अनेक असुविधार सम्मुखीन होती देखु गत 24 घंटा धरिकी रायगढ़ जिले में लगाण वर्षा जारी रही जहाँफल अनेक व्यापक क्षय क्षति नजर को आसी विशेषकर अनेक छोट बड़ पोल संपूर्ण भाव धोई जा विशेषकर रेल सेवार व्यापक विभ्राट व्याघत देखा जहाँ आम पाखे सूचना रही कि गत काली जो परिस्थित रायगढ़ जिलार रावली स्टेशन रे एक विराट बड़ गच्छ ट्रेन ट्राक उपर पड़ जाता जहाँफल हीराखंड एक्सप्रेस सहित अनेक ट्रेन संपूर्ण बातिल करा जाइतिला आज सकाळ सकाळ हीराखंड एक्सप्रेस जहाँ जगदलपुर रु भुवनेश्वर अभिमुखे यात्रा करुची आज सकाळ 6टा समय रे जाइतिला एवं सेहिबोली गुरुत्वपूर्ण कथा होची कि रायगढ़ जिलार अंबादोला स्टेशन रु पाखापाखि 3 किलोमीटर दूर रे एक माल बोझे ट्रेन रो रास्ता संपूर्ण भाव धोई जाइतिला जहाँफल माल बोझे ट्रेन रो पाखापाखि 7टी बगी ट्रैक रु अलग जा व्यापक क्षयति होता एवं संबलपुर रेल डिविजन रो वरिष्ठ अधिकारी डीआरएम को समेत एडीआरएम और वरिष्ठ अधिकारी घटनास्थल पहुँची थे एवं जो रेल चलाचल को स्वाभाविक करने उद्यम वर्तमान सुधा जारी रही दीर्घ 6-7 घंटा धरी ट्रैक रो काम चली वैषयिक कमिटी वैषयिक कर्मचारी मैंने आसी पहुँचान इंजीनियरिंग स्टाफ आसिक पहुँचान जहाँफल केमिति कार्य को त्वरान्वित करा जो दुईटी अंबादोला स्टेशन निकट दुईटी रेल ट्रैक जो भाव विच्छिन्न हो धोई जा संपूर्ण बर्षार कमी त्वरान्वित कर्जर समस्ते उद्यम करल विभाग तत्पर प्रकाश पाई से भाई अन्न्य कथा जी कह रायगढ़ जिलार विशेषकर प्रमुख तीनोटी नदी वंशधारा नागावली और कल्याणी नदी में बन्या जल प्रवेश करोटी प्रमुख नदी फुलुची विशेषकर कल्याणी नदी में बन्या परिस्थिति सृष्टि
ଯାହାଫଳରେ କଲ୍ୟାଣୀ ସିଂହପୁରର ବାକିଟି ସାହି, ସାନ ବ୍ରହ୍ମଣ ସାହି ଏବଂ ଅନ୍ୟ ଏକ ସାହିରେ ମଧ୍ୟ ଶତାଧିକ ଲୋକଙ୍କୁ କଲ୍ୟାଣୀ ସିଂହପୁର ହାଇସ୍କୁଲ ଏବଂ ପ୍ରାଥମିକ ବିଦ୍ୟାଳୟରେ ଥଇଥାନ କରାଯାଇଛି। ସେମାନଙ୍କୁ ଶୁଖିଲା ଖାଦ୍ୟ ଏବଂ ରନ୍ଧା ଖାଦ୍ୟ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଦାନ କରାଯାଇଛି ଏବଂ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ପକ୍ଷରୁ ବ୍ୟାପକ ପ୍ରକାର ରିଲିଫ ସାମଗ୍ରୀ କଲ୍ୟାଣ ସିଂହପୁରରେ ଆସି ପହଞ୍ଚିଛି ଏବଂ ବିଷମକଟକ ବ୍ଲକର ହାଟମୁନିଗୁଡ଼ା ଏବଂ ମୁନିଗୁଡ଼ା ବ୍ଲକର ଇଚ୍ଛାପୁରରେ ମଧ୍ୟ ବ୍ୟାପକ କ୍ଷୟକ୍ଷତି ହୋଇଛି। ସାମଗ୍ରିକ ଭାବେ କହିବାକୁ ଗଲେ ଯେଉଁଭଳି ପରିସ୍ଥିତିରେ ଲଗାଣ ବର୍ଷା ବିଗତ 24 ଘଣ୍ଟା ଧରି ଜାରି ରହିଛି, ଯାହାଫଳରେ ଅନେକ ଜୀବନଯାତ୍ରା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବେ ବ୍ୟାହତ ହୋଇଛି, ଅନେକ ଛୋଟ ବଡ଼ ପୋଲ ମଧ୍ୟ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଧୋଇଯାଇଛି। ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା ହେଲା ଯେଉଁ ରେଳ ସେବା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବେ ବ୍ୟାହତ ହୋଇଛି। ରାୟଗଡ଼ା ରେଳ ଷ୍ଟେସନରୁ ସମ୍ବଲପୁର ଅଭିମୁଖେ ଯାତ୍ରା କରୁଥିବା ସମସ୍ତ ଟ୍ରେନ୍କୁ ବାତିଲ କରାଯାଇଛି। ସେଭଳି ସମଲେଶ୍ୱରୀ ଏକ୍ସପ୍ରେସ୍ ସମ୍ବଲପୁର ତାକୁ ମଧ୍ୟ ବାତିଲ କରାଯାଇଛି ଏବଂ କେୟାର ଲାଇନ୍ କୁହାଯାଉଥିବା ରାୟଗଡ଼ା ଏବଂ କୋରାପୁଟ ଲାଇନ୍ ଷ୍ଟେସନ ଅନ୍ତର୍ଗତ ଅଧିକାଂଶ ଷ୍ଟେସନରେ ମାଟି ଅତଡ଼ା ମଧ୍ୟ ଖସିଛି, ଯାହାଫଳରେ ସାଧାରଣ ଜୀବନଯାତ୍ରା ବ୍ୟାହତ ହୋଇଛି। ରାୟଗଡ଼ାରୁ ନିରଞ୍ଜନ ପାଳ, ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ଓଡ଼ିଆ। ଟପ୍ ଫାଇଭ୍ର ଶେଷ ଖବର, ଜାମ୍ମୁ କାଶ୍ମୀରରେ ଧାରା 370 ଉଚ୍ଛେଦ ପରେ ପରିସ୍ଥିତି ଶାନ୍ତ ରହିଛି। କାଶ୍ମୀରରେ ଛୋଟ ଛୋଟ ବିରୋଧକୁ ବାଦ୍ ଦେଲେ କୌଣସି ବଡ଼ ଧରଣର ହିଂସା ହୋଇନି। ସେହିପରି ଜାମ୍ମୁ ଏବଂ ଲଦାଖରେ ଶାନ୍ତି ବଜାୟ ରହିଛି। କାଶ୍ମୀରରେ 144 ଧାରା ବଳବତ୍ତର ରହିଛି। ମୋବାଇଲ୍ ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ସେବା ଏବଂ କେବୁଲ୍ ସେବା ବନ୍ଦ ରହିଛି। କାଶ୍ମୀର ଭ୍ୟାଲିରେ ଶାନ୍ତି ବ୍ୟାହତକୁ ଏଡ଼ାଇବା ପାଇଁ ସୁରକ୍ଷା ଏଜେନ୍ସି ପକ୍ଷରୁ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ 100ରୁ ଅଧିକ ନେତା ଏବଂ ବିକ୍ଷୋଭକାରୀଙ୍କୁ ଗିରଫ କରାଯାଇଛି। ଜାତୀୟ ସୁରକ୍ଷା ପରାମର୍ଶଦାତା ଅଜିତ ଡୋଭାଲ କାଶ୍ମୀର ଗସ୍ତ କରି ସେନା ଅଧିକାରୀଙ୍କ ସହ ଆଲୋଚନା ପରେ ସ୍ଥିତି ନିୟନ୍ତ୍ରଣାଧୀନ ରହିଥିବା କହିଛନ୍ତି। ସବୁ ପ୍ରକାର ସ୍ଥିତିର ମୁକାବିଲା କରିବା ପାଇଁ ସେନା ପ୍ରସ୍ତୁତ ରହିଛି। ଏ ସମ୍ପର୍କରେ ଅଧିକ ସୂଚନା ଦେଉଛନ୍ତି ଆମ ପ୍ରତିନିଧି ପରଭେଜ ଭଟ୍ଟ। वादी कश्मीर में आज तीसरे रोज भी कर्फ्यू लगातार जारी है। यहाँ पे हम अगर देखें तो कल से कर्फ्यू में काफ़ी नरमी बरती जा रही है। ये सिविल लाइंस का इलाका है, राजबाग का इलाका है, अब्दुल्ला ब्रिज, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो नाके हैं वो तो लगे हैं, ताहम गाड़ियों को रोक के उनकी उनसे पूछताछ करके गाड़ियों को जाने की इजाज़त दी जाती है, उनके कार्ड्स वगैरह चेक किए जाते हैं और उनको छोड़ा जा रहा है। ऐसी सिचुएशन सिविल लाइंस के बाकी इलाकों में भी है। जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं वो डिप्लॉयड हैं, जो बैरिकेड्स हैं वो जगह जगह लगे हैं, ताहम गाड़ियों को रोक के फिर उनकी जरूरी उनकी तलाशी वगैरह लेके उनको। टॉप 5 पर आपण आज देखिले टॉप 5 टी खबर समोची बुलेटिन को ए रखुछु। नमस्कार।